गीला होने की वजह से हमारे घर के किनारे बहुत पानी भर जाता है। इसकी वजह से पूरा मिट्टी गीला हो गया था, इसलिए जेसीबी गाड़ी उसके ज़्यादा पास नहीं जा पा रही थी, इसलिए वो जो गाड़ी एकदम ज़मीन के अंदर धंस रही थी। तो हमारे आसपास के जितना माटी निकला हुआ था पूरा मिट्टी को उसके अंदर डाल दिए हैं। लेकिन अब जेसीबी गाड़ी को उसके पास जाकर रेती को उठाकर डालना बहुत मुश्किल हो गया था, इसलिए जेसीबी गाड़ी में जितना हो पाया हम लोगों ने करवा लिया है। लेकिन बाकी का काम नहीं हो रहा था, इसलिए उसे मैनुअली करना पड़ेगा, क्योंकि उसमें जब जेसीबी गाड़ी आया तो थोड़े से काम में ही 2.5 घंटे का वक्त लग गया और बहुत ज़्यादा पैसे भी खर्च हो गए। इसलिए कि हम लोगों ने जेसीबी गाड़ी को मना कर दिया।